तो फ्रेंड मैं हूँ और गाड़ी है i10 फ्रेंड। और इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम छोटी सी है और किसी टेक्निकल भाई ने बहुत बड़ी प्रॉब्लम सर को बता दी है। तो प्रॉब्लम जो बताई है सर को, वो एक सिलेंडर मिस फायर था और सीएनजी पे गाड़ी बंद हो रही थी बार बार, और गियर लगाने में शिफ्टिंग में परेशानी हो रही थी सर को। गियर प्रॉपर नहीं लग रहे थे, गाड़ी के अटक रहे थे। तो प्रॉब्लम जो इसकी हमें मिली है, वो एक तो इसका जो प्लग है चौथे सिलेंडर का, वो प्लग बिल्कुल डैमेज है। तो एक प्लग न्यू लगाएंगे, 3 प्लग सर के ओके की रिपोर्ट है, तीनों ये फिटिंग कर देंगे तो सर की जो प्रॉब्लम है, गाड़ी की जो प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और टेक्निकल भाइयों से तो गाड़ी हो जाएगी फ्रेंड एकदम ओके की रिपोर्ट। एक प्लग न्यू लगा दिया, 3 सर के लगा दिए हैं और टोटल बॉडी क्लीनिंग कर दी है। और गियर की जो जहाँ पे क्लच वायर फंसती है, वहाँ पे क्लच बैंड हुई थी पत्ती, वो हमने अच्छी तरीके से प्रॉपर सही कर दिया। और जो गाड़ी में जो प्रॉब्लम थी, आरपीएम अप डाउन मार रही थी, वो अब बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और प्रॉब्लम इसकी ख़त्म हो गई है। गाड़ी हो चुकी है ओके की रिपोर्ट मात्र 1000 रुपये के अंदर।